So next we will discuss the practice set 3.1. okay, so practice set 3.1 we will discuss. In that, first problem or first concept, which of the following sequences are AP? So we have to tell which of the following sequences. So sequences are there, sequences hai, usme kaun se AP hai, ye aapko satisfy batana hai. Baad mein, if they are AP, find the common difference. So we want to find out the common difference also. If it is there, if they are AP, then we want to find out the common difference. Okay, so dekho abhi. So three examples they are given, three examples diye unhone. So first sequence hai 2 4 6 8. So 2 4 6 8 mein aapko AP kaise prove karna hai? First aapko find out karna hai common difference constant rehna chahiye. AP matlab common difference, common difference that is nothing but D kya rehna chahiye, constant rehna chahiye. So usko hum bolenge kya, that sequence is known as the arithmetic progression. Okay, so constant hai kya nahi hum dekhenge idhar. So pehle t1 is equal to term kya hai, 2 hai. t2 is equal to term kitna hai, 4th term 4 hai. t3 is equal to kitna hai, 6 hai. Aur t4 is equal to kitna hai, 8 hai. So t2 minus t1 karenge, that is the difference. So t2 minus t1, t2 minus t1 kitna hoga, 4 minus 2, it becomes 2. So ye 2 aa gaya, 2 kya hai, ye difference hai. Okay, 2 is nothing but difference, that is D. Baad mein t3 minus t2 karenge, t3 minus t2, so kya hoga, t3 minus t2, t3 is 6 minus t2, t2 is 4. So 6 minus 4 kitna hoga, 2 hoga. So common difference kya aa raha hai, difference kya aa raha hai, common aa raha hai, constant aa raha hai. Baad mein aur ek check karenge, t4 minus t3. So t4 kitna hai, 8 hai minus 6, it becomes 2. So difference to same aa raha hai, constant aa raha hai. To the given sequence is, the D is constant, D is constant, D is constant. Therefore the given sequence is what? The given sequence is, sequence kaun sa hai, AP hai. The given sequence is AP because arithmetic progression, because D is constant. Therefore aapko kya find out karna hai, if they are AP, find the common difference. So common difference kitna hai, common difference to 2 hai. Therefore common difference is, common difference, difference kitna hai, common difference to D is equal to kitna hai, 2 hai. So this is the answer. Okay, I hope you understood. This is the first one. Second hum discuss karenge abhi. So second to discuss karne ke liye idhar bhi aapko likhna hai ki t1 kitna hai. t1 is equal to 2 hai, t1 is equal to 2 hai. t2 is equal to kitna hai, 5 upon 2 hai. t3 kitna hai, 3 hai. t4 kitna hai, 7 upon 3 है. ओके, t4 is equal to 7 upon 3 है. सो आपको पहले कॉमन डिफरेंस फाइंड आउट करना है. डिफरेंस फाइंड आउट करना है मतलब क्या करना है, t2 minus t1 करना है. t2 कितना है, 5 upon 2, minus t1 कितना है, 2 है. सो LCM कितना आ गया, 2 आ गया. सो 2 2 4 आ गया, इधर 4 5 minus 4. सो 5 minus 4 कितना हुआ, 1 1 upon 2. ये डिफरेंस आ गया 1 upon 2. सिमिलरली आपको कंसीडर करना है t3 minus t2. देखो t2 हो गया, t2 माइनस t1 हो गया. बाद में नेक्स्ट टर्म आएगा t3 माइनस t2 आएगा. ओके, t3 माइनस t2. सो t3 कितना है, 3 है. माइनस t2 कितना है, 5 upon 2 है. सो LCM निकालो इसका, LCM तो 2 आएगा. 2 3 6 6 माइनस 5 6 माइनस 5, इट बिकम्स 1 1 upon 2 होगा. सो कॉमन डिफरेंस तो क्या आ रहा है, सेम आ रहा है, सेम आ रहा है. देन यू कैन से दैट इट इज अ, और एक हम चेक करेंगे, दैट इज द t4 minus t3. सो t4 कितना है, 7 upon 3 है, 7 upon 3 है. माइनस t3 कितना है, 3 है. सो इसका LCM कितना आ रहा है, 3 आ रहा है LCM. सो 3 minus 3 3 कितना, 9. सो 3 3 9, 7 upon 3 माइनस 3. सो 3 इज द LCM, 3 3 9. सो 7 माइनस
3 3 9, माइनस टू अपॉन थ्री आ रहा है, माइनस टू अपॉन थ्री आ रहा है, सो इज इट माइनस टू अपॉन थ्री, सॉरी, सो इट इज नॉट 7/3, इट इज 7/2, सॉरी फॉर दैट, इट इज 7/2, ओके, सो 7/2 मीन्स हाउ मच इट विल कम, दिस इज 2, दिस इज 2 इट विल कम, सो 2 मीन्स 2 3 6, सो 6 विल कम, 6 विल कम, सो 7 - 6 इट बिकम्स 1, सो दिस बिकम्स 1, सो 1/2 इट विल कम, 1/2 इट विल कम, ओके, सो इट इज 7/2, इट इज बाय मिस्टेक, इट इज 3 हैपन, 3 हुआ था उधर, लेकिन इट इज कितना है ये 7/2 है, सो 1/2 आएगा, सो कॉमन डिफरेंस तो सेम है 1/2, देयरफॉर द डी इज कॉन्स्टेंट, देयरफॉर द डी, डी दैट इज कॉमन डिफरेंस और डिफरेंस इज कॉन्स्टेंट, कॉन्स्टेंट, तो क्या है द गिवन, द गिवन सिक्वेंस इज क्या है, द गिवन सिक्वेंस इज एपी, the given sequence is AP, that is arithmetic progression, क्या है वो arithmetic progression, और common difference कितना है, common difference कितना है, that is equal to D is equal to कितना है 1/2, okay, so this is the answer. Next third one discuss करेंगे, third में से T1 कितना है, T1 इज इक्वल टू -10 है, T2 इज इक्वल टू -6 है, T3 इज इक्वल टू -2 है और T4 इज इक्वल टू कितना है 2 है, ओके, सो आपको पहले क्या फाइंड आउट करना है, डिफरेंस, डिफरेंस फाइंड आउट करना है, तो T2 माइनस T1 करना है, T2 माइनस T1, T2 कितना है -6 है, माइनस माइनस प्लस 10 होगा, देखो ये -10 है और ये ऑलरेडी देयर इज अ माइनस, सो माइनस माइनस प्लस होगा, प्लस 10 होगा, सो कितना हुआ 10 - 6, इट बिकम्स 4, ये हो गया फर्स्ट, T2 - T1 हो गया, बाद में T3 - T2 फाइंड आउट करो, T3 - T2, T3 कितना है -2 है, T2 कितना है माइनस माइनस प्लस 6, सो इट बिकम्स 4, फिर से 4 आ गया, बाद में T4 - T3 फाइंड आउट करो, T4 - T3, T4 कितना है 2 है, माइनस माइनस प्लस 2, सो इट बिकम्स 4, सो आंसर सभी को क्या आ रहा है, सेम आ रहा है, दैट इज नथिंग बट डिफरेंस क्या आ रहा है, सेम आ रहा है, सो देयरफॉर द डी इज कांस्टेंट, द डी इज कांस्टेंट, डी मतलब क्या है कॉमन डिफरेंस, द डी इज कांस्टेंट, देयरफॉर द गिवन सिक्वेंस इज एपी, द गिवन सिक्वेंस क्या है एपी है, एपी मतलब इट इज अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, ओके, एंड कॉमन डिफरेंस कितना है, दे आस्क द कॉमन डिफरेंस ऑल्सो बिकॉज दे टोल्ड हियर इफ दे आर एपी फाइंड द कॉमन डिफरेंस, सो आपको कॉमन डिफरेंस भी फाइंड आउट करना है, सो कॉमन डिफरेंस डी इज इक्वल टू कितना होगा, सो कितना है 4 है, सो कॉमन डिफरेंस है 4, ओके, सो दिस इज द आंसर, ओके, मालूम हुआ, आई होप यू अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट्स. नेक्स्ट प्रॉब्लम हम डिस्कस करेंगे, फोर्थ वन, इधर भी T1 आपको लिखना है, T1 क्या है 0.3 है, T2 क्या है 0.33 है, T3 क्या है, T3 0.0333 है, ओके, सो आपको T2 माइनस T1 निकालना है, पहला डिफरेंस निकालना है T2 - T1, T2 कितना है 0.33 है, ओके, माइनस 0.3, सो कितना होगा 0.33 माइनस 0.3, सो कितना होगा ये आएगा आपका 0.03, ओके, सो ये आएगा 0.03 आएगा, देखो ये थ्री और ये थ्री कैंसिल होगा, जीरो आएगा और ये थ्री ऑलरेडी है उधर, सो 0.03 आएगा, बाद में आप
कंसिडर करो T3 माइनस T2, सो T3 कितना है, 0.0333 है, माइनस 0.33 है, 0.33 है। कैसा करना है आपको, देखो इधर, 0.0333 माइनस 0.33, सो 0.33, ओके, सो ये 33 तो वैसे ही आएगा, ये 0 आएगा, ये 3 आएगा, नहीं, इसमें माइनस कर रहे हो, मतलब 10 माइनस 3, इट बिकम्स 0.033, it is not 0 यार, this one is not there, sorry, again it is mistake for printing mistake it is, okay, so it is not there, 0 is not there, so it will come, how much, 333, so this is also 3 is there here only, so I will do once again, so 0.333 minus 0.33, okay, so how much, 3 it is, and this 0.0, so 0.003 it will come, 0.003, so is it a correct, is it a same distance, no, it is not a same distance, so therefore, sorry, not distance, difference, it is not a same difference, so therefore the D is not constant, the D is not constant, therefore the given sequence is, the given sequence is not AP, that is arithmetic progression नहीं है वो, क्यों, क्योंकि D constant नहीं है, इसके वजह से AP भी, वो A sequence क्या नहीं है, AP नहीं है, okay, I hope you understood, this one is the fourth one, fifth one we will discuss, इसमें क्या दिया है, T1 is equal to 0 दिया है, T2 is equal to minus 4 दिया है, T2 is equal to minus 4 है, okay, next T3 कितना दिया है, माइनस 8 है, और T4 कितना है, माइनस 12 है, ओके, सो आपको निकालना है T1, T2, T3 और T4, सो आपको निकालना है डिफरेंस, सो T2 माइनस T1 होगा, कितना होगा, T2 कितना है, माइनस 4 है, माइनस 0, बिकॉज 0 इज द T1, सो कितना होगा, माइनस 4 होगा, ये फर्स्ट डिफरेंस आ गया, बाद में T3 माइनस T2 निकालना है आपको, T3 कितना है, माइनस 8 है, -8 -4 होगा वो, क्यों -4 होगा, इधर ऑलरेडी माइनस है और T2 भी माइनस में है, सो -4 होगा और इट बिकम्स -4 होगा, ओके, -8 + 4 इट बिकम्स -4, बाद में T4 - T3 निकालो, क्या होगा, T4 कितना है, -12 है, माइनस T3 कितना है, -8 है, -8 होगा, सो इट बिकम्स अगेन -4, सो डिफरेंस क्या आ रहा है, सेम आ रहा है, देयरफॉर वी कैन राइट हियर, देयरफॉर D इज कांस्टेंट, सो द गिवन सीक्वेंस क्या है, AP है, द गिवन सीक्वेंस इज AP, ओके, और डिफरेंस क्या है आपका, कॉमन डिफरेंस आपको लिखना है इधर, कॉमन डिफरेंस दैट इज नथिंग बट डी इज इक्वल टू कितना है, -4 है, सो ये आपको लिखना है, ओके, सो आई होप यू अंडरस्टूड, दिस इज द फिफ्थ प्रॉब्लम, नेक्स्ट प्रॉब्लम विल डिस्कस, सो इधर देखेंगे हम, इधर लिखेंगे कि T1 कितना है, देखो सिक्स्थ प्रॉब्लम विल डिस्कस, T1 कितना है, T1 है -1/5, T2 है -1/5, T3 है -1/5, सो सभी सेम टर्म्स हैं, मतलब आपको ये क्या आना चाहिए, देखो, सो T2 माइनस T1 करना है आपको, T2 माइनस T1 कितना आएगा, T2 तो -1/5 है,
और माइनस माइनस प्लस होगा, प्लस 1/5 होगा, सो आंसर क्या आएगा, 0 आएगा। सिमिलरली T3 माइनस T2 करना है, T3 भी क्या है, माइनस 1/5 है, और माइनस माइनस प्लस होगा, T2 कितना है, माइनस 1/5। फॉर्मूला क्या है, ऑलरेडी माइनस है तो माइनस माइनस क्या होगा, प्लस होगा, प्लस 1/5 होगा, तो 0 आएगा। ओके, सो ये 0 आएगा। बाद में T4 माइनस T3, सो T4 कितना है, माइनस 1/5 है, माइनस माइनस प्लस 1/5, तो आंसर क्या आएगा, 0 आएगा। इफ द डिफरेंस, सो डिफरेंस क्या है, सेम है, सो डिफरेंस इफ द डी इज सेम देयर फोर द गिवन सिक्वेंस इज एपी, दैट इज द अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, एंड डी कितना है, डी इज इक्वल टू कितना है, डी इज इक्वल टू 0। सो इफ डी इज 0, यू शुड रिमेंबर दैट इफ डिफरेंस इज जीरो देन ऑल द टर्म्स आर सेम। सी हियर, ऑल द एपी के टर्म्स है, सभी टर्म्स, T1 भी सेम रहेगा, T2 भी सेम रहेगा, T3 भी सेम रहेगा, इफ डी इज इक्वल टू 0, डिफरेंस 0 है तो सभी टर्म्स क्या रहेंगे, 0 सेम रहेंगे। ओके, कौन से भी रहने दो, लेकिन वो टर्म्स क्या रहेंगे, सेम रहेंगे। ओके, नेक्स्ट दिस वन डिस्कस। अभी देखो, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है। T1 इज इक्वल टू लिखो, इधर भी T3 लिखना है, T2 इज इक्वल टू कितना लिखना है, 3+√2 लिखना है। बाद में T3 इज इक्वल टू कितना लिखना है, 3+√2। ओके, बाद में T4 इज इक्वल टू क्या लिखना है, T4 इज इक्वल टू 3+√2। ओके, आई होप यू अंडरस्टूड, ये सभी टर्म्स मैंने लिखा हूं। बाद में आपको क्या करना है, डिफरेंस फाइंड आउट करना है। डिफरेंस कैसे फाइंड आउट करोगे, T2 माइनस T1 करना है पहले। T2 कितना है, 3+√2 है, माइनस T1 कितना है, 3 है, सो ए थ्री कैंसिल हुआ, आंसर क्या आ गया, √2 आ गया। ओके, सिमिलरली T3 माइनस T2 करना है, T3 कितना है, 3+√2 है, माइनस ये क्या है टर्म, T2 का टर्म कितना है, 3+√2, सो इसको सब्सटीट्यूट करो, 3+√2 माइनस क्या आ रहा है, ये माइनस प्लस माइनस होगा, ये भी -3 होगा, माइनस प्लस माइनस होगा, √2 होगा, सो ये इसमें क्या क्या कैंसिल होगा, 3 कैंसिल होगा, इसमें क्या आएगा, 2√2 - √2, सो 2√2 - √2 आएगा, सो 2√2 - √2 फिर से इधर नहीं करेक्ट है, 3√2। T2 कौन सा है, ये है, T3 कितना है, T3 - T2 करेक्ट है, 2√2 - √2, सो कितना आ रहा है इसका आंसर, √2 तो LCM आ गया, टू माइनस वन कितना है, 2 - 1, सो आंसर क्या आ गया, 2 - 1 मतलब 1 हो गया, सो √2 आ गया आंसर, इसका भी √2 है, और ये भी आंसर क्या आ रहा है, √2 आ रहा है। ओके, बाद में T4 - T3 करो, T4 कितना है, T4 तो ये टर्म है, 3+√3 - 3√2। ओके, सो ये T4 है माइनस T3, T3 करो, T3 क्या है, 3+√2। ओके, सो इसमें माइनस निकालना है तो माइनस साइन निकालो, तो 3+√2 ये माइनस होगा, -3 होगा, माइनस प्लस माइनस होगा, 2√2 होगा। ओके, बाद में ये 3 और ये 3 कैंसिल करो, इसमें कॉमन क्या आएगा, कॉमन आएगा √2 आएगा, इधर भी √2 है, इधर भी √2 है, सो √2 कॉमन आ गया,
इसमें क्या बच गया, 3 बच गया, माइनस 2 बच गया, सो 3 माइनस 1, 3 माइनस 2 कितना हो गया, 1 हो गया, सो आंसर इज रूट 2 हो गया, सो आंसर इज रूट 2 हो गया, सो दिस इज द रूट 2 इज द आंसर, सो इधर भी रूट 2 है, ये भी रूट 2 है और दिस वन इज ऑल्सो रूट 2, सो आपको क्या मिल सकता है, देयर फोर द डिफरेंस द डी इज कॉन्स्टेंट, डी कॉन्स्टेंट है, इसीलिए द गिवन सिक्वेंस क्या है, गिवन सिक्वेंस इज एपी, दैट इज द अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, द गिवन सिक्वेंस क्या है, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन है, एंड द कॉमन डिफरेंस कितना है, सो आपको फाइंड आउट करना है कॉमन डिफरेंस आपने फाइंड आउट किए हैं, सो दैट इज डी इज इक्वल टू कितना है, रूट 2 है, सो दिस इज द आंसर, ओके. नेक्स्ट वी डिस्कस ओके, सो नेक्स्ट वन इधर देखो, एट्थ प्रॉब्लम हम डिस्कस करेंगे, दैट इज 127 132, सो T1 कितना है, 127 है, T2 कितना है, 132 है, और T3 कितना है, 137 है, सो आपको फिर से डिफरेंस फाइंड आउट करना है, डिफरेंस फाइंड आउट करने के लिए T2 माइनस T1 करना है, T2 कितना है, 132 है, माइनस T1 कितना है, 127 है, सो आपको आंसर आएगा 5, सिमिलरली T3 माइनस T2 करो, T3 माइनस T2, सो T3 कितना है, 137 है, माइनस T2 कितना है, 132 है, सो आपको आंसर आएगा 5, सो टोटल सेम, डिफरेंस क्या है, डिफरेंस तो सेम है, देयरफॉर द डिफरेंस इज कांस्टेंट, सो कांस्टेंट है, डिफरेंस तो क्या है, कांस्टेंट है, देयरफॉर द गिवन सिक्वेंस क्या होगा, एपी होगा, द गिवन सिक्वेंस क्या होगा, एपी होगा, एंड द कॉमन डिफरेंस होगा दैट इज नथिंग बट डी इज इक्वल टू 5 होगा, ये क्या है 5, वही है कॉमन डिफरेंस उसका, ओके. आई होप यू अंडरस्टूड, दिस इज द 8th प्रॉब्लम. नेक्स्ट वी विल डिस्कस, इन्होंने दिया है राइट एन एपी दैट इज अरिथमेटिक प्रोग्रेशन हुज फर्स्ट टर्म इज ए, सो उसका फर्स्ट टर्म कितना है, ये है फर्स्ट टर्म क्या है, ये है, और कॉमन डिफरेंस क्या है, डी इन ईच ऑफ द फॉलोइंग, ओके. राइट एन एपी, आपको अरिथमेटिक प्रोग्रेशन का सीरीज लिखना है, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन लिखना है, हुज फर्स्ट टर्म क्या रहेगा, ए रहेगा, एंड कॉमन डिफरेंस क्या रहेगा, डी रहेगा, ओके, इन द फॉलोइंग दिस वन, सो दे आर गिवन ए वैल्यू, मतलब ए मतलब क्या है, वो फर्स्ट टर्म है, ओके, ए मतलब ऑलवेज, ये मतलब क्या है, फर्स्ट टर्म है, सो इधर दिए फर्स्ट टर्म इज ए, फर्स्ट टर्म क्या है, ये है, और डी क्या है डिफरेंस है, सो आपको लिखना है सीरीज ऑफ अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, सो आपको ये लिखने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले T1, उसमें T1 लिखना है, T1 क्या है, T1 इज इक्वल टू ए इज इक्वल टू क्या होगा, 10 होगा, इसमें ऐड करते जाना है आपको, कितना 5 डिफरेंस ऐड करते जाना है, यू विल गेट द सीरीज, सो T2 इज इक्वल टू क्या है, T2 इज इक्वल टू क्या होगा, T2 इज इक्वल टू ए प्लस डी होगा, सो ए प्लस डी कितना है, ए प्लस डी, ए तो 10 है, और T1 प्लस डी, यू कैन ऐड T1 प्लस डी, ए और T1 बोथ आर सेम, T1 प्लस डी कितना है, 5 है, सो आपको मिलेगा, सेकेंड टर्म मिलेगा 15, थर्ड टर्म चाहिए तो आपको क्या करना है, T2 प्लस इस सेकेंड टर्म में डी ऐड करना है, ओके, डी ऐड करना है डिफरेंस, ओके, सो T2 प्लस डी, इधर हमने किए थे ना फर्स्ट एग्जांपल में 1 4 7 10 था, सो इसमें क्या ऐड किए थे हमने, 3 ऐड किए थे, नेक्स्ट टर्म मिला था, इधर 3 ऐड किए थे, नेक्स्ट टर्म मिला था, इधर 3 ऐड किए थे, नेक्स्ट टर्म मिला था, वैसे ही इधर आपको ऐड करना है, सो T3 इज इक्वल टू T2 प्लस डी होगा, सो T2 कितना होगा, T2 15 होगा,
प्लस डी कितना होगा, डी तो 5 है, सो ए 20 होगा। सिमिलरली टी फोर फाइंड आउट करो, टी फोर इज इक्वल टू क्या होगा, टी फोर इज इक्वल टू टी थ्री प्लस डी होगा, सो टी थ्री तो 20 है प्लस 5, सो इट बिकम्स 25। सो यू विल गेट द सीरीज एज फर्स्ट टर्म कितना है 10 है, सेकेंड टर्म 15 है, थर्ड टर्म 20 है, फोर्थ टर्म 25 है। तो एपी द गिवन एपी इज क्या होगा, गिवन एपी इज इक्वल टू आप लिख सकते हो फर्स्ट टर्म 10 है, सेकेंड टर्म 15 है, 20, 25, ये ऐसा कंटिन्यूस होता जाएगा। दिस इज द गिवन एपी। ओके, सो दिस इज द फर्स्ट कॉन्सेप्ट इज ओवर। नेक्स्ट वी डिस्कस सेकेंड कॉन्सेप्ट, दैट इज द ए इज इक्वल टू -3 एंड डी इज इक्वल टू 0। ऑलरेडी वी आर टोल्ड वेन एवर देर इज अ डिफरेंस, क्या है डिफरेंस, 0 है, मतलब वो टर्म वो एपी कैसे आएगा, सेम आएगा एपी, सभी टर्म सेम रहेंगे, टी वन इज इक्वल टू टी टू इज इक्वल टू टी थ्री इज इक्वल टू टी फोर होगा, सभी टर्म्स क्या होंगे, सेम होंगे। सो टी वन इज इक्वल टू क्या है, टी वन इज इक्वल टू ए इज इक्वल टू -3 है, टी टू इज इक्वल टू क्या है, टी वन प्लस ए, टी वन प्लस डी, सो टी वन कितना है -3 है प्लस 0, बिकॉज 0 इज द डिफरेंस, सो क्या होगा -3 होगा। सिमिलरली टी थ्री क्या होगा, टी टू प्लस डी होगा, सो टी टू कितना है -3 है प्लस 0, तो इट बिकम्स -3 आएगा। बाद में टी फोर फाइंड आउट करना है, टी फोर भी सेम होगा, टी थ्री माइनस टी थ्री प्लस डी, सो टी थ्री कितना है -3 है प्लस 0 है, सो इट बिकम्स -3। सो टोटल टर्म्स देखो, टी वन भी सेम आएगा, टी टू भी सेम आएगा, टी थ्री सेम आएगा और टी फोर भी सेम आएगा। द गिवन सिक्वेंस इज और द गिवन एपी इज, गिवन एपी इज क्या होगा, -3, -3, -3, -3, ये कंटिन्यूस होते जाएगा। दिस इज द गिवन एपी। ओके, आई होप यू अंडरस्टूड। नेक्स्ट प्रॉब्लम, दैट इज द थर्ड प्रॉब्लम वी विल डिस्कस। थर्ड प्रॉब्लम में क्या है, थर्ड प्रॉब्लम में टी वन इज इक्वल टू क्या रखना है, टी वन इज इक्वल टू ए इज इक्वल टू क्या रखना है, -7 रखना है, टी टू इज इक्वल टू क्या रखना है, टी टू इज इक्वल टू क्या होगा और डिफरेंस कितना है, डिफरेंस तो 1/2 है, सो टी टू क्या मिलेगा आपको, टी वन प्लस डिफरेंस, टी वन प्लस डिफरेंस, सो टी वन कितना है -7 है प्लस डिफरेंस कितना है 1/2 है, सो एलसीएम कितना आएगा 2 आएगा, 2 14, सो -14 प्लस 1, सो -14 प्लस 1 -13/2 आएगा, -13/2 करेक्ट है। सो देखो 2 इज द एलसीएम, 2 7 14, -14 प्लस 1, प्लस 1 डिवाइडेड बाय 2, सो इट बिकम्स -13/2। थर्ड टर्म आएगा आपका टी थ्री इज इक्वल टू टी टू प्लस थर्ड टर्म आएगा आपका टी टू प्लस डी। ओके, सो टी टू कितना है, टी टू कितना है, इधर टी टू ऑलरेडी यू गॉट -13/2 प्लस डी, डी कितना है 1/2 है, सो 1/2 और ये 2 एलसीएम आ गया, -13 और प्लस 1, सो -13 प्लस 1 -12 आएगा, -12/2 इट बिकम्स -6 आएगा। ओके, सो नेक्स्ट टी फोर टर्म आपको चाहिए तो क्या मिलेगा, टी फोर इज इक्वल टू क्या आएगा, टी थ्री प्लस डी, सो टी थ्री कितना है -6 प्लस डी कितना है 1/2 है, सो आपका आंसर आएगा 2 इज द एलसीएम, 6 2 12, -12 प्लस 1, सो -12 प्लस 1 -11, -11/2 आएगा। ओके, देखो -13/2 आ गया, -12/2 आ गया, -11/2 आएगा, नेक्स्ट टर्म -10/2 आएगा, लाइक दैट द सीरीज विल गो। ओके, देयरफॉर आपको लिखना है इधर, इधर हम लिखेंगे द गिवन सिक्वेंस इज और द गिवन एपी इज, द गिवन एपी इज क्या होगा, फर्स्ट टर्म कौन सा है -7 है, -7, सेकेंड टर्म्स कौन सा आएगा -13/2 आएगा, थर्ड टर्म कौन सा आएगा -6 आएगा, फोर्थ टर्म क्या आएगा -11/2 आएगा, नेक्स्ट
नेक्स्ट आपको मिलेगा माइनस 10 अपॉन 2 आएगा, माइनस 10 मतलब 10 माइनस 5 आएगा, ओके. सो लाइक दिस द सीरीज विल गोज ऑन. सो माइनस 7, माइनस 6, माइनस 5, देन अगेन इधर 12. ए समथिंग आएगा. सो सीरीज विल गोज ऑन. सो आई होप यू अंडरस्टूड द प्रॉब्लम. नेक्स्ट फोर्थ वन. सो फोर्थ वन में क्या है, ए देखो, ए कितना है, ए मतलब t1 इज इक्वल टू ए इज इक्वल टू माइनस 1.25 है. सिमिलरली डी कितना है, 3 है. सो आपको क्या फाइंड आउट करना है, इधर t3 टर्म्स आपको फाइंड आउट करना है. सो t2 टर्म्स क्या होगा, t2 इज इक्वल टू t1 प्लस डी होगा. सो डिफरेंस तो ये है, t1 कितना है, माइनस 1.25 प्लस 3 कितना होगा, इट बिकम्स माइनस 2. देखो हाउ मच इट इज, 1.25 इफ इट इज गोज, देन इट इज 1.75. सो ये फर्स्ट सेकेंड टर्म आ गया, दैट इज द सेकेंड टर्म इज 1.75. नेक्स्ट टर्म t3 इज इक्वल टू क्या होगा, t3 इज इक्वल टू t2 प्लस डी. सो t2 कितना है, 1.75 है, प्लस डी कितना है, 3 है. तो कितना आएगा, 4.75 आएगा, ओके. सो बाद में आपको ऐड करना है फिर से, डिफरेंस इज 3. सो t4 इज इक्वल टू t3 प्लस डी करना है. t3 कितना है, t3 तो 4.75 है, प्लस डी कितना है, डी तो डिफरेंस 3 है. सो डी तो 3 हो गए हैं. सो 3 प्लस 4 7.75 आएगा, ओके. सो दीज आर द थ्री फोर टर्म्स. एक तो ये हो गया माइनस 1.75, देन 4.75, देन 7.75. सो लाइक दैट इट विल गोज ऑन इंक्रीजिंग, ओके. सो देयर फोर द गिवन AP इज क्या है, गिवन एपी, फर्स्ट टर्म तो माइनस 1.25 है, सेकेंड टर्म 1.75 है, थर्ड टर्म 4.75 है, एंड फोर्थ टर्म इज 7.75 है. सो दिस इज द कंटिन्यूअसली ये जाएगा, ऐसे ही सीरीज वो कंटिन्यूअस हो जाएगा, ओके. नेक्स्ट कॉन्सेप्ट, दैट इज द फिफ्थ वन, फिफ्थ प्रॉब्लम विल डिस्कस. तो फिफ्थ प्रॉब्लम में सिमिलर, अभी t1 इज इक्वल टू a इज इक्वल टू कितना है, 6 है, एंड डिफरेंस कितना है, माइनस 3 है, ओके. सो t1 इज इक्वल टू फर्स्ट टर्म क्या हो गया, 6 हो गया. t2 टर्म क्या होगा, t2 इज इक्वल टू t1 प्लस डी होगा. t1 कितना है, 6 है, प्लस डी कितना है, माइनस 3 है. सो इट विल कम 6 माइनस 3, सो इट बिकम्स 3. सिमिलरली आपको t2 टर्म मिल गया, t3 टर्म क्या होगा, t2 माइनस प्लस डी. t2 कितना है, 3 है, माइनस 3, सो इट बिकम 0 आएगा, ओके. सो t4 टर्म क्या आएगा, t4 टर्म आएगा t3 प्लस डी. t3 कितना है, 0 है, माइनस डी कितना है, माइनस 3 है, माइनस 3. सो क्या आएगा, माइनस 3 आएगा. सो आपके सीक्वेंस आएंगे कौन से कौन से, फर्स्ट टर्म तो 6 आएगा, सेकेंड टर्म t2 क्या आएगा, 3 आएगा, t3 क्या आएगा, 0 आएगा, t4 क्या आएगा, माइनस 3 आएगा. मतलब 3 डिक्रीज होते जा रहे हैं, माइनस 3 है ना, सो दैट्स वाई इट इज डिक्रीजिंग, माइनस 3 डिक्रीज होते जा रहे हैं. सो देयर फोर द गिवन एपी इज क्या हो गए, दैट इज द 6 होगा, देन नेक्स्ट 3 होगा, देन 0 होगा, माइनस 3 होगा, देन नेक्स्ट टर्म आपको आएगा माइनस 6. सो ऐसे ही वो कंटिन्यूस होते जाएगा, ओके. तो गिवन सीक्वेंस ये हो गया. बाद में आपको नेक्स्ट कॉन्सेप्ट फाइंड आउट करने हैं. नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या है, t1 इज इक्वल टू a इज इक्वल टू कितना है, माइनस 19 है, और d इज इक्वल टू कितना है, माइनस 4 है, ओके. सो आपको t2 निकालना है. t2 इज इक्वल टू क्या होगा, t1 प्लस d होगा. t1 कितना है, माइनस 19 है, d कितना है, माइनस 4 है.
सो इट बिकम्स -23। देखो प्लस माइनस माइनस ही होगा, सो -19 ऑलरेडी है और ये -4 ऑलरेडी है, तो उसमें दोनों ऐड होंगे, लेकिन साइन कौन सा रहेगा, माइनस रहेगा, साइन कौन सा आएगा, माइनस आएगा। बाद में T3 क्या होगा, T3 इज इक्वल टू T2 प्लस D होगा। T2 कितना है, -23 है, -4 होगा, सो इट बिकम्स -27 होगा। सिमिलरली T4 क्या होगा, T4 इज इक्वल टू क्या होगा, T3 प्लस D होगा। T3 कितना है, -27 है, ये -27 प्लस माइनस डी, डी तो -4 में है, सो -4 वैसे ही रखो, सो -31 आएगा। सो देयर फोर द गिवन सिक्वेंस क्या हो गए, देयर फोर द गिवन सिक्वेंस और द गिवन एपी इज, देखो फर्स्ट टर्म तो आपका 19 ऑलरेडी है, सेकेंड टर्म -23 है, 27 इज द थर्ड टर्म और फोर्थ टर्म इज -31। ओके सो फर्स्ट टर्म आएगा -19, -23 सेकेंड टर्म, -27 थर्ड टर्म, -31 ए फोर्थ टर्म, और ये कंटिन्यूअस होते जाएगा, यही सीरीज है उसका और एपी है। नेक्स्ट वी डिस्कस फाइंड द फर्स्ट टर्म एंड कॉमन डिफरेंस। सो आपको फाइंड आउट करना है फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस फॉर ईच ओपन ऑफ द एपी। सो आपको फाइंड आउट करना है कि फर्स्ट टर्म कौन सा रहेगा और कॉमन डिफरेंस क्या रहेगा। ओके सो आपको मालूम है ऑलरेडी वी फाउंड आउट दिस वन, फर्स्ट टर्म मतलब यही होगा, फर्स्ट टर्म मतलब ए, दैट इज द फर्स्ट टर्म, तो ऑलरेडी गिवन रहता है, सो ये यही होगा फर्स्ट टर्म, सो वी विल राइट हियर फर्स्ट टर्म। फर्स्ट टर्म कितना होगा, फर्स्ट टर्म होगा ए इज इक्वल टू T1 इज इक्वल टू कितना है, ये 5 है। ओके बाद में आपको कॉमन डिफरेंस फाइंड आउट करना है, सो कॉमन डिफरेंस के लिए आपको T1 तो मालूम है, T1 कितना है, 5 है, T2 कितना है, 1 है, T3 कितना है, -3 है, और T4 कितना है, -7 है। सो कौन सा, तो एक ले लो, सो डिफरेंस आपको डिफरेंस फाइंड आउट करने के लिए क्या करना है, T2 माइनस T1 करना है, T2 माइनस T1, सो T2 कितना है, 1 है, -5 है, कितना आएगा, 1 -5 इट बिकम्स -4 आएगा। सिमिलरली T3 माइनस T2 करना है, T3 माइनस T2, T3 कितना है, T3 -3 है, और T2 कितना है, 1 है, -1 होगा, सो -4 होगा। एंड T4 माइनस T3, T4 तो -7 है, माइनस ऑफ माइनस प्लस प्लस 3 होगा, सो कितना होगा, -4 होगा। तो डिफरेंस फर्स्ट टर्म दैट इज T1 इज इक्वल टू कितना है, दिस वन 5, दे आस्क फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस दे आस्क, सो T1 कितना है, फर्स्ट टर्म का T1 कितना है, 5 है, सो दिस इज द 5 फर्स्ट आंसर हो गया। कॉमन डिफरेंस कितना है, कॉमन डिफरेंस डी, डी इज इक्वल टू -4 -4 -4, सो -4 है, सो कॉमन डिफरेंस हो गया उसका -4। ओके सो दीज आर द टू आंसर्स फॉर दिस क्वेश्चन। बाद में आपको फाइंड आउट करना है इधर, सो T1 इज इक्वल टू लिखेंगे, T1 इज इक्वल टू 0.6 है, T2 इज इक्वल टू कितना है, 0.9 है, T3 इज इक्वल टू कितना है, 1.2 है, T4 इज इक्वल टू कितना है, 1.5 है। सो आपको T2 माइनस T1 निकालना है, T2 माइनस T1 कितना होगा, T2 तो 0.9 है, -0.6, सो 0.9 माइनस 0.6 इट बिकम 0.3 आएगा। ओके बाद में T3 माइनस T2 करना है आपको, T3 कितना है, 1.2 है, माइनस T2 कितना है, 0.9 है, सो आंसर आएगा 0.3। बाद में T4 माइनस T3, सिमिलर सेम कॉन्सेप्ट है सभी को, T4 तो 1.5 है, -1.2, सो आंसर आएगा 0.3। सो दिस इज द कॉमन डिफरेंस हो गया और ये फर्स्ट टर्म हो गया, सो देयर फोर फर्स्ट टर्म क्या है, ए इज इक्वल टू कितना है, 0.6 है, दैट इज नथिंग बट T1 और ये दोनों सेम है। बाद में डी क्या होगा, कॉमन डिफरेंस होगा 0.3। ओके सो दिस इज द आंसर, दीज आर द टू आंसर्स फॉर दिस क्वेश्चन। सिमिलरली नेक्स्ट प्रॉब्लम आएगा, नेक्स्ट प्रॉब्लम T1 इज इक्वल टू कितना है, 127 है, T2 इज इक्वल टू कितना है, 135 है, T3 इज इक्वल टू कितना है, 143 है, और T4 इज इक्वल टू कितना है, 151 है,
सो आपको 151, ओके, सो आपको निकालना है डिफरेंस. सो टी टू माइनस टी वन होगा, टी टू कितना है 135 माइनस 127, सो 135 माइनस 127 इट बिकम्स 8, सो डिफरेंस 8 आएगा. सिमिलरली टी थ्री माइनस टी टू, टी थ्री कितना है 143 है, माइनस टी टू कितना है 135 है, सो कितना आएगा 8 आएगा. सिमिलरली टी फोर माइनस टी थ्री, टी फोर कितना है 151 है, माइनस 143, तो आंसर आएगा कितना, दैट इज 8. सो देयरफॉर ए कितना है फर्स्ट टर्म तो 127 है, 127, और डी कितना है कॉमन डिफरेंस तो 8 है. सो दिस आर द आंसर. सो लास्ट बच गया दिस वन, सो इधर लिखेंगे हम टी वन कितना है 1/4 है, टी टू कितना है 3/4, टी थ्री इज इक्वल टू 5/4 है, और टी फोर इज इक्वल टू 7/4 है. तो आपको मिलना है टी टू माइनस टी वन, सो टी टू माइनस टी वन क्या होगा 3/4 माइनस 1/4, सो आंसर आएगा 4, और 3 माइनस 1 इट बिकम्स 2, सो आंसर आएगा 1/2, सो 2 1 2 2 2, सो 1/2 आ गया. सिमिलरली आपको टी थ्री माइनस टी टू फाइंड आउट करना है, टी थ्री कौन सा है 5/4 है, माइनस 3/4 है, सो आंसर आएगा क्या 2/4, सो इट बिकम्स 1/2. सो बाद में टी फोर माइनस टी थ्री निकालना है आपको, टी फोर माइनस टी थ्री करना है, टी फोर कितना है, टी फोर तो 7/4 है, माइनस 5/4, सो कितना आएगा 2/4 आएगा, सो आंसर आएगा 1/2. ओके, सो ये कितना है इधर, ये तो फर्स्ट टर्म है, फर्स्ट टर्म कितना होगा, फर्स्ट टर्म किधर है 1/4, ओके, सो ये तो 1/4 है, और डी कितना होगा, डी तो होगा 1/2, डिफरेंस तो 1/2 है. ओके, सो दीज आर द आंसर्स फॉर दिस क्वेश्चन. नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे यंत टर्म ऑफ एन एपी. यंत टर्म मतलब लास्ट टर्म ऑफ एन एपी आपको फाइंड आउट करना है, तो हम ऐसे फाइंड आउट कर सकते हैं यंत टर्म ऑफ एन एपी. ओके, जनरली हम टी वन टी टू टी थ्री और टी फोर अप टू टी एन तक नंबर्स लेते हैं, दैट इज द टी एन तक नंबर्स लेते हैं, दैट इज द टी वन इज द फर्स्ट टर्म, टी टू इज द सेकेंड टर्म, टी थ्री टी फोर अप टू टी एन नंबर्स. ओके, इसमें हम इनिशियल नंबर और फर्स्ट टर्म को हम क्या कहते हैं, व्हाट विल से फर्स्ट टर्म को हम कहते हैं टी वन, नहीं तो क्या कहते हैं, ए कहते हैं, और डिफरेंस बिटवीन टू टर्म्स इज कॉन्सिक्यूटिव टर्म्स, सो डिफरेंस इज वी कैन से डी. ओके, सो टी वन हम कैसे लिख सकते हैं, टी वन हम लिख सकते हैं इक्वल टू ए. ओके, टी टू हम लिख सकते हैं, टी टू इज इक्वल टू हम लिख सकते हैं टी टू प्लस डी. ओके, टी वन प्लस डी, टी वन तो क्या है ये है प्लस डी, सो ए प्लस डी आप कैसे लिख सकते हो, ए प्लस डी आप लिख सकते हो ए प्लस टू माइनस वन इन टू डी. ओके, देखो ए प्लस डी आप लिख सकते हो, इधर आपको एक वन चाहिए मतलब टू माइनस वन इन टू डी करना है आपको. ओके, दिस इज द डेरिवेशन टू फाउंड आउट द वन जनरल फॉर्मूला टू फाइंड आउट द एन नंबर्स. ओके, टी एन नंबर तक आपको फाइंड आउट करने के लिए, एन नंबर्स फाइंड आउट करने के लिए आपको ये एक फॉर्मूला डिराइव करना है आपको. ओके, उसको हम बोलेंगे यंत टर्म ऑफ एन एपी. ओके, सो ये टी टू हो गया, बाद में टी थ्री फाइंड आउट करो, टी थ्री कैसे होगा, टी टू प्लस डी होगा, टी टू कितना है, टी टू तो टी टू प्लस डी, टी टू तो ए प्लस डी है, टी टू तो कितना है ए प्लस डी है, ए प्लस डी प्लस डी, सो ए प्लस डी प्लस डी मतलब ए प्लस टू डी होगा, सो ए प्लस टू डी आप कैसे लिख सकते हो, ए प्लस
थ्री माइनस वन इंटू डी। सी यार आपको थ्री चाहिए, थर्ड नंबर चाहिए, सो आपको आंसर आना चाहिए थ्री माइनस वन इंटू डी आना चाहिए। ओके, सिमिलरली इधर आपको टू चाहिए तो टू माइनस वन इंटू डी आना चाहिए। आप ऐसे भी लिख सकते हो, ए प्लस डी भी लिख सकते हो, बट फॉर आवर फॉर्मूला पर्पज वी आर डूइंग दिस वन। ओके, नेक्स्ट टर्म क्या आएगा, टी फोर आएगा। टी फोर आप कैसे लिख सकते हो, ए प्लस टू डी, दैट इज टी थ्री प्लस डी लिख सकते हो। टी थ्री कितना है, ए प्लस टू डी है, प्लस डी, डी प्लस डी आपको ऐड करना है, सो ए प्लस थ्री डी होगा। सो ए प्लस थ्री डी आप कैसे लिख सकते हो, ए प्लस फोर माइनस वन इंटू डी। ओके, फोर माइनस वन इंटू डी, इधर थ्री डी ऑलरेडी वी आर गिवन दिस सीरीज, आपको दिया था सीरीज, फर्स्ट टर्म ए होगा, सेकेंड टर्म ए प्लस डी होगा, थर्ड टर्म ए प्लस टू डी होगा, फोर्थ टर्म ए प्लस थ्री डी होगा, लेकिन देर इज ए एडजस्टमेंट इन दैट डी, इंस्टीट्यूट ऑफ डी वी विल राइट एज टू माइनस वन इंटू डी, इंस्टीट्यूट ऑफ टू वी कैन राइट थ्री माइनस वन, इंस्टीट्यूट ऑफ थ्री वी कैन राइट फोर माइनस वन। सो आपको वैसे ही करते गए तो आपको टी एन नंबर चाहिए, देयर फोर ये फोर्थ नंबर कैसे निकालता है, देखो फोर्थ टर्म आप कैसे निकालते हो, ए प्लस फोर माइनस वन करते हो, फोर माइनस वन इंटू डी करते हो, लेकिन आपको टी एन नंबर चाहिए, टी एंथ नंबर आपको चाहिए, तो आप क्या निकलने वाले हो, ये तो ऐसे ही रहेगा, इधर क्या होगा एन माइनस वन होगा, एन माइनस वन होगा इंटू डी होगा। सो दिस बिकम्स द फॉर्मूला ऑफ टी एन नंबर, टी एन नंबर, टी एन इज इक्वल टू ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी। सो इसका कौन सा नंबर है वो आपको नंबर लिखना है इधर, एन माइनस वन इंटू डी, एंड ये तो वैसा ही है, सो ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी। इसमें डी जीरो हुआ तो, डी जीरो हुआ तो क्या होगा, डी जीरो हुआ तो एपी क्या होगा, इफ डी जीरो, इफ डी बिकम्स जीरो देन एपी बिकम्स क्या होगा, एपी वो अरिथमेटिक प्रोग्रेशन क्या होगा, कांस्टेंट रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। ओके, सो ये आपको रिमेम्बर करना है। सो ये है यंत फॉर्मूला एंड वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला इन दिस अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। ओके, टी एन इज इक्वल टू ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी।